हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं बात कर रहा हूँ साहिल। तो आज हम बात करने वाले हैं रूम हीटर के बारे में, जो कि चलने पे बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। तो आइए जाने क्यों कर रहा है आवाज़। सबसे पहले हम सारी पेचों को खोल लेंगे। सारी पेचों को अच्छे से खोलने के बाद हम बॉडी को अलग कर देंगे। हम बॉडी को अलग कर देंगे। ये देखिए, इसका नट हल्का सा ढीला है। पंखी हल्का डाल चल रही है, इसीलिए आवाज़ कर रहा है बहुत ज़्यादा। तो आइए हम चला कर देखते हैं इसको। देखिए पंखी कितनी डाल चल रही है। नट के ढीले होने के कारण देखिए पंखी कितनी डाल चल रही है, इसीलिए आवाज़ आ रही है बहुत ज़्यादा। ये देखिए, तो हम अब इस नट को टाइट कर लेंगे अच्छे से, ताकि पंखी हमारी डायल चलना ख़त्म हो, साउंड इसका गायब हो जाए एकदम। ये देखिए, पंखी का डायल ख़त्म हो गया एकदम। हल्का स्पेस हो गया था, इसीलिए चक्कर डायल चल रहा था। एकदम टाइट कर लेंगे अच्छे से इसको, ताकि दोबारा से ना खुल जाए ये। अब चलाकर फिर से हम चेक करेंगे। ये देखिए चक्की हमारे कितनी स्मूथ चलने लगा। फैन पंखी देख रहे थे, हमें स्मूथ चल रही है हमारी, हल्का सा भी साउंड नहीं है। ये साउंड हमारा अब ख़त्म हो गया। अब हम फिर से इसको फिट कर लेंगे पूरा। लीड अच्छे से फंसा के हम बॉडी को फिर से कस देंगे। अच्छे से हम चारों पेज कस देंगे बॉडी का। ये हीटर हमारा ओके हो गया एकदम बिल्कुल। इसमें हल्का सा भी अब साउंड नहीं है। आइए अब हम चलाकर हल्का सा चेक करते हैं इसको। गर्म तो ठीक कर